तो गाइस जैसे कि आप सबको पता है जो दुबई के बादशाह हैं जिनका नाम शेख हमदान है, उनके पास बहुत सी कॉस्टली कार कलेक्शन है। लेकिन उनमें से एक कार है जिसका कॉस्ट 250 करोड़ है। और आप ये सोच रहे होंगे कि उस कार में ऐसी कौन सी खास बात है। खास बात नहीं गाइस, उस कार के ऊपर एक दिन एक चिड़िया ने अपना घोंसला बना लिया था और उस घोंसले में उस चिड़िया के अंडे भी थे। और उन्हें उस चिड़िया को डिस्टर्ब करना पसंद नहीं, इसलिए उन्होंने उस कार को यूज करना ही बंद कर दिया था। और उस चिड़िया को कोई भी डिस्टर्ब ना करे, इसलिए उन्होंने उस कार के अराउंड एक रेड टेप की अरेंजमेंट करवा दी। तो गाइस उस चिड़िया का बच्चा अंडे में से बाहर निकलता हो वीडियो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो गाइस वो कार उनके लिए उतनी कॉस्टली मैटर नहीं करती, लेकिन उन्होंने जो उस चिड़िया के बारे में सोचा और उस कार को यूज करना ही छोड़ दिया, इससे हमें पता चलता है कि वो कितने अच्छे इंसान हैं। उनके लिए एक लाइक तो बनता है।